क्या आप एफआईए में नौकरी का ख्वाब देख रहे हैं? और क्या आपको नहीं पता कि एलडीसी के लिए क्या करना है, टाइपिंग टेस्ट कैसे पास करें? तो रुकें, ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको हर चीज बताऊंगा, ए से जेड तक। अस्सलामुअलैकुम, खुश आमदीद जॉब्स टेस्ट एमसीक्यू में। मैं आपका भाई हूं और आज की वीडियो में हम बात करेंगे एफआईए की एलडीसी यानी लोअर डिवीजन क्लर्क की नौकरी के बारे में। एफआईए ने 2026 में 64 एलडीसी की आसामियां निकाली हैं और आज आपको पूरी तैयारी का नक्शा मिल जाएगा। वीडियो आखिर तक देखो क्योंकि टाइपिंग टेस्ट वाला हिस्सा बहुत जरूरी है जिसे अक्सर लोग इग्नोर करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि एलडीसी यानी लोअर डिवीजन क्लर्क क्या काम करता है। ये बीपीएस 11 की नॉन यूनिफॉर्म ऑफिस बेस्ड नौकरी है। मतलब आपको फील्ड में नहीं जाना बल्कि ऑफिस में दस्तावेजात बनाना, डेटा एंट्री करना और एडमिनिस्ट्रेटिव काम करना होगा। एफआईए पाकिस्तान का सबसे अहम फेडरल लॉ एनफोर्समेंट इदारा है जो साइबर क्राइम, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और करप्शन जैसे मामलात देखता है और आप इस इदारे का हिस्सा बन सकते हैं। अब आते हैं असल बात पर, सिलेक्शन कैसे होती है। ये 3 मराहिल में होती है। पहला मरहला मेडिकल टेस्ट। ये नॉन यूनिफॉर्म पोस्ट है लेकिन बुनियादी सेहत जरूरी है। बीनाई ठीक होनी चाहिए, कुदरती या ऐनक के साथ। रंगों की पहचान भी जरूरी है क्योंकि डिजिटल रिकॉर्ड्स में काम होता है। दूसरा मरहला तहरीरी टेस्ट सीबीटी। ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। सवालात एमसीक्यू फॉर्मेट में होंगे। मज़ामीन है अंग्रेजी, पाकिस्तान स्टडीज, इस्लामियात, अमूमी इल्म, रियाजी और मौजूदा हालात। साथ में एमएस ऑफिस की बेसिक नॉलेज भी पूछी जाती है। एफआईए एक्ट 1974 का भी एक हिस्सा आता है, इसे इग्नोर मत करें। रोजाना 60 एमसीक्यूज को 60 मिनट में हल करने की मशक करें। तीसरा मरहला टाइपिंग टेस्ट, और यही वो मरहला है जहां बहुत से कैंडिडेट्स पीछे रह जाते हैं। एलडीसी के लिए कम से कम 30 वर्ड्स पर मिनट टाइपिंग स्पीड लाजमी है। ये आसान नहीं लगता लेकिन रोजाना मशक से काबिले हसूल है। दोस्तों, ये हिस्सा गौर से सुनें। टाइपिंग टेस्ट वो जगह है जहां अक्सर कैंडिडेट्स फेल हो जाते हैं क्योंकि वो आखिरी वक्त में तैयारी शुरू करते हैं। आपको अभी से मशक शुरू करनी है। पहली बात, फ्री वेबसाइट्स इस्तेमाल करें जैसे 10fastfingers.com या typingclub.com। रोजाना कम से कम 20 मिनट मशक करें। दूसरी बात, सही उंगलियों का इस्तेमाल सीखें यानी टच टाइपिंग। गलत तरीके से मशक करेंगे तो रफ्तार कभी नहीं बढ़ेगी। तीसरी बात, पहले एक्यूरेसी पर तवज्जो दें, फिर रफ्तार खुद ब खुद आएगी। और चौथी बात, टेस्ट से पहले कम से कम 1 महीना रोजाना मशक करें। हदफ 30 WPM का टारगेट रखें लेकिन 35-40 WPM तक पहुंचने की कोशिश करें ताकि टेस्ट में आराम हो। तनख्वाह और फवाइद। अब बात करते हैं उस चीज की जो सब जानना चाहते हैं, तनख्वाह। एफआईए एलडीसी बीपीएस 11 में बुनियादी तनख्वाह के साथ हाउस रेंट, कन्वेयंस, मेडिकल और पुलिस सर्विस अलाउंस मिलती है। 2025-26 के बजट के मुताबिक बीपीएस 1 से 16 तक 35% इजाफा किया गया है। इसके अलावा जॉब सिक्योरिटी, पेंशन, सरकारी तिब्बी सहूलियात और तरक्की के मौके भी हैं। सिलेक्शन के बाद एनआईटीबी की तरफ से 3 हफ्ते की आईटी ट्रेनिंग भी मिलती है जो बिल्कुल मुफ्त है। इम्तिहान की तैयारी का तरीका। दोस्तों, सिलेक्शन का रेशो देखें। 1 बनाम 5 का उसूल है। मतलब हर एक आसामी के लिए 5 कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्ट होते हैं। मुकाबला सख्त है, इसलिए स्मार्ट तैयारी करें। अंग्रेजी के लिए रोजाना 30 मिनट सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, एक्टिव पैसिव वॉइस की मशक करें। यही वो मजमून है जहां ज्यादा नंबर जाया होते हैं। पाकिस्तान स्टडीज में 1947 से अब तक की तारीख, आईन 1973 के अहम आर्टिकल्स, सीपैक और ओआईसी यूएन की बुनियादी मालूमात जरूरी हैं। एफआईए एक्ट 1974 को लाजमी पढ़ें। बहुत से लोग इसे छोड़ देते हैं और नुकसान उठाते हैं। मौजूदा हालात के लिए रोजाना अखबार पढ़ने की आदत डालें और हमारे चैनल जॉब्स टेस्ट एमसीक्यूज पर पास्ट पेपर्स और एमसीक्यूज की वीडियोस देखते रहें। तो दोस्तों, आज हमने सीखा कि एफआईए एलडीसी के लिए सिर्फ मैट्रिक चाहिए, npfts.pk, मेडिकल, फिर सीबीटी तहरीरी टेस्ट, फिर टाइपिंग टेस्ट 30 WPM और फिर इंटरव्यू। अभी से तैयारी शुरू करें, टाइपिंग की मशक शुरू करें और मौजूदा हालात पर नजर रखें। आप जरूर कामयाब होंगे, बस मेहनत जारी रखें। अगर ये वीडियो आपके काम आई तो लाइक करें और जॉब्स टेस्ट एमसीक्यू को सब्सक्राइब करें ताकि एफआईए के आने वाले एमसीक्यूज, पास्ट पेपर्स और नई जॉब्स की इत्तला सबसे पहले आपको मिले।
कमेंट में लिखें कि आप किस सूबे से हैं और किस पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं। आपके लिए खास वीडियोस बनाएंगे। अल्लाह हाफिज।